So today's workshop is going to be about how to make QR codes. I hope इसमें से बहुत सारे लोग small business owners होंगे यहाँ पर and उनके लिए ये बहुत ही useful है कि अपना QR code आप कैसे बना सकते हैं. Today's trainer for the day is Miss Shikha Sikka, our favorite Tech Ninja trainer, who is an MBA with marketing and HR experience, and she is also BEd. And she is a professional with experience in both human resources and marketing. And she has been with us for more than 2.5 years at Skill Ninja Academy. She was one of our first trainers when we started with Tech Ninja. And as a pioneer trainer, she uses her knowledge to help and support a new generation of tech professionals. Our whole purpose is that the ladies who join us, unko technology mein hum advance karein, unko technology se hum aware karein, because it is very important ki aap jo naye businesses shuru kar rahe hain, jo bhi aap naye ventures shuru kar rahe hain, usme bahut sari aisi cheeze hoti hain. And just imagine how interesting it would be agar aapko khud ka QR code banana aata ho, so that you can share it with you know, your clients, your customers and everybody. It makes it so much easier. So very quickly, I will hand over to Shikha ma'am. But before that, you also have a surprise towards the end of the session. So do not go away and please stay tuned in the whole of the session. One more request I have. Agar aap apne cameras on rakhenge, trainer ke liye bahut hi encouraging hota hai. Agar main aise black screen se baat karti hoon, you see it's not very encouraging. So I request, agar aap sab log apne cameras on rakhe, and reactions देते रहें कि आपको समझ आ रहा है. I will choose your relevant questions and I will ask Shikha ma'am on your behalf because all of you are going to be on mute. Okay? So मैं आप लोगों के questions Shikha ma'am से पूछूंगी आपके behalf पे. And please concentrate on learning because it's a very intricate workshop. Please concentrate upon learning क्योंकि आप जितना learn करेंगे questions हम आपके बाद में भी solve कर सकते हैं. Thank you so much. Over to you, Shikha ma'am. Thank you so much, Mehak ma'am, for a wonderful and warm welcome. And thank you for putting in wise words for me as well. And good afternoon, everyone. My name is Shikha Sikka, as I was introduced for the workshop. And I am a technical trainer here at Skill Ninja for the course Tech Ninja. मैं कई लोगों के लिए नया चेहरा नहीं हूँ. आई नो मैनी ऑफ यू एज माई स्टूडेंट्स और एज माई कलीग्स ओवर हियर. सो आई एम हैप्पी टू सी यू ऑल ओवर हियर. जो आज का टॉपिक है, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड अ न्यू टॉपिक विच आई एम श्योर यू गोना लाइक इट. मैं कुछ इन्फॉर्मेशन साथ साथ आपको देती रहूँगी और कुछ इन्फॉर्मेशन आई वुड वॉन्ट यू टू रिवर्ट बैक टू मी, टू आंसर बैक टू मी फ्रॉम द चैट बॉक्स या आपके क्यू आर कोड से मेन्यू कार्ड्स. आई एम श्योर किसी ना किसी ने स्कैन किया होगा और कईयों के फैमिली मेंबर्स ने किया होगा, बच्चों ने करके दिया होगा. बट टुडे इज द डे वेयर यू हैव टू लर्न हाउ टू स्कैन एंड प्लस हाउ टू मेक अ क्यू आर कोड. ऑल राइट, आर यू ऑल रेडी फॉर दैट? गिव मी अ थम्स अप, नॉट इन द चैट बॉक्स, मुझे आप डिजिटल थम्स अप दीजिए. ऑल राइट, सो बिफोर आई स्टार्ट विद दैट, आई एम गोइंग टू शेयर माई स्क्रीन एंड गिव यू वन ईमेल आई डी इन द चैट बॉक्स. ओके, सो लेट मी नो इफ यू कैन सी माई स्क्रीन ओवर हियर. Can you all see the screen? Can you all see the screen? Yes. इस वाली वेबसाइट से हम आपको क्यू आर कोड जेनरेट करना बताएंगे. पर आप मुझे एक बात बताइए, क्या आपको क्यू आर कोड की फुल फॉर्म पता है? पहले ये देखते हैं, क्या आपको क्यू आर कोड की फुल फॉर्म पता है? शकुंतला जी का तो आंसर देखा, सीमा जी का देखा, पूजा जी का देखा. क्यू आर कोड की फुल फॉर्म क्या होती है? ओके, लिख सकते हैं, इट्स कॉल्ड क्विक रिस्पॉन्स कोड. क्विक रिस्पॉन्स, इसके यूजेस क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं, क्यों क्यू आर कोड होता है, कोई बता पाएगा? एक का तो आंसर मैंने अभी दे ही दिया था आपको समझाते समझाते. क्यों यूज किया जाता है क्यू आर कोड? एनी वन बॉक्स, शकुंतला जी शायद आप कुछ बोल रहे थे, चैट बॉक्स में लिखिए क्यू आर कोड क्यों यूज किया जाता है. टच फ्री, एब्सोल्यूटली वेरी करेक्ट, इट मीन्स कॉन्टैक्टलेस कनेक्शन. हु एल्स, और कोई आंसर? इजी एक्सेस टू इंफॉर्मेशन, इजीली आपको इंफॉर्मेशन पता लग जाती है, क्विकली बस स्कैन करो डायरेक्टली टू द पेज. सो थर्ड पॉइंट इज हिटिंग डायरेक्टली टू द पेज. फॉर स्कैनिंग द बारकोड्स, यस टेक मेक द पेमेंट्स इन टच फ्री, एब्सोल्युटली, विच मींस कॉन्टैक्टलेस.
then improves the customer experience. Why? Because you look like a more tech savvy person, right? QR code se technology lagta na smart si, you know, you become more tech savvy. Other than that, error correction means जब आप किसी भी पेमेंट को या सपोज करो आपने नंबर बोला, नंबर में एरर आने के फुल चांसेस हैं, आप बोले कुछ सामने वाले ने सुना कुछ, प्लस अगर आपने कोई मेन्यू कार्ड को सपोज आपने प्रिंट कराया ड्यू टू वियर एंड टियर आपका मेन्यू कार्ड खराब हो सकता है, मगर क्यूआर कोड अगर 30% भी खराब हो गया देन ऑल्सो इट इज़ परफेक्ट टू बी यूज एंड परफेक्ट टू बी स्कैन. ओके, सो विच मीन्स एरर करेक्शन बहुत कम है. ओके, अदर देन दैट यस, जो है आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं कलर्स में पैटर्न्स में, विच आई एम गोइंग टू टीच यू. और सबसे बड़ी बात, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है बिकॉज देर इज नो प्रिंटिंग कॉस्ट. करेक्ट, एक मिनट में मैं आपको जनरेट करना बताऊंगी, लाइक मे बी लेस देन दैट, एंड दैट इज नॉट, दैट इज कॉस्ट इफेक्टिव, दैट डजेंट इन्वॉल्व प्रिंटिंग कॉस्ट. ठीक है, मैंने आपको चैट बॉक्स में, आई हैव शेयर्ड अ लिंक विद यू ऑल, यू मे हैव अ लुक, यू ओपन दैट वेबसाइट, यू सेव दैट वेबसाइट, इट्स कॉल्ड me-qr-scanner.com. आई हैव शेयर्ड द लिंक इन द चैट बॉक्स. इफ यू वॉन्ट लेटर ऑन द ट्रेनर्स कैन शेयर दिस लिंक इन योर ग्रुप्स एज वेल. आई एम शेयरिंग इट वंस अगेन, दिस इज द लिंक. आप इसको ओपन कर लीजिए, क्योंकि जब मीटिंग खत्म हो जाएगी चैट बॉक्स बंद हो जाता है. आप ओपन करके रख लीजिए, यूज आप ट्राई बाद में कर सकते हैं. ओके, नाउ फॉर दैट यू हैव टू टेल मी वन मोर थिंग, आई हैव वन मोर क्वेश्चन. आप लोग स्कैन कहाँ से करते हैं? अगर किसी ने कभी स्कैन किया है, कैसे करते हो आप स्कैन? कैमराज, यस, समबडी इज आस्किंग. ओके, किसी के डिवाइस में कैमरा अलाउ करता है स्कैन. ठीक है, नंबर टू, आप अपने प्ले स्टोर में जाके, अगर आपके फ़ोन में इनबिल्ट नहीं है, लाइक किसी के कैमरा में किया, किसी के स्कैनर ऑन होते हैं. करेक्ट, आईफोन में स्कैनर इनबिल्ट होता है. ओके, और किसी एंड्रॉयड में अगर नहीं है, आप प्ले स्टोर से जाके क्यूआर स्कैनर आप डाउनलोड कर सकते हैं. देर आर वेरियस एप्लीकेशंस विच आई विल लेट यू नो टुवर्ड्स द एंड ऑफ द मीटिंग ऑफ द वर्कशॉप. आप वो सब डाउनलोड कर सकते हैं एंड दे आर सेफ एप्लीकेशंस. उसके अलावा आपके पास पेटीएम या जीपे है, दैट ऑल्सो हैज अ स्कैनर, राइट? स्कैन करके पेमेंट करते हैं पेटीएम और जीपे पे, देखा है आपने? रूपश्री जी, किया होगा कभी? आप उस स्कैनर को यूज करके भी आप स्कैन कर सकते हो. मतलब अभी जब मैं कुछ आपको बता के बताऊंगी, आई एम गोइंग टू आस्क यू टू स्कैन एंड डू स्कैन इट एंड लेट मी नो. ऑल राइट, रेडी फॉर इट नाउ? Sorry? Please show thumbs up everybody. Yeah, please show the thumbs up. I want to see. Okay, Roopshree ji ka maine dekha, Archana ka maine dekha. All right, Chahat ji ka dekha, Prerna ka dekha. Very nice. Thank you, Savita ji. Thank you, Priyanka ji. So, Deepika ji, if you have a question, please write it in the chat box to any of the co-host or to me. I'll prefer somebody doing it to the co-host because sometimes it gets difficult for me to read in between. Now, ये आपकी वेबसाइट है जिसपे आप स्कैन क्यूआर कोड बनाते हैं. यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा विच सेज क्रिएट क्यूआर कोड. ओके, यू डोंट नीड टू लॉग इन टू इट. दिस इज डाउनलोडेबल ऑन योर गूगल प्ले स्टोर ऑल्सो और ऑन आईफोन्स एज वेल. ऑल राइट, हियर देर इज एन ऑप्शन ऑफ क्रिएट क्यूआर कोड. आई एम गोइंग टू क्लिक ऑन दिस. दिस इज गोइंग टू ओपन अ न्यू टैब. नाउ इसमें आपको देखेंगे, आपको बहुत सारे टाइप के क्यूआर कोड्स आप बना सकते हैं विद इन अ स्नैप, विद इन अ क्लिक ऑफ अ फिंगर आप इसको बना सकते हैं. मैं आपको इसमें से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट बना के दिखाऊंगी. आई एम गोइंग टू रिक्वेस्ट यू टू स्कैन दैट एंड लेट मी नो द फीडबैक. ऑल राइट अर्चना, ओके, सो आई एम स्टार्टिंग विद द इमेज. इमेज से स्टार्ट करते हैं. ओके, मैंने इमेज पे क्लिक किया. Now it says upload one image. Okay, very easy steps. You opened on the website. आपने वेबसाइट को ओपन किया, क्रिएट क्यू आर कोड पर गए, आपने इसके अंदर एक जेनरेट करने का लिंक ओपन किया. Is this visible to all of you? ये वाला पेज दिख रहा है? मैं यहाँ पर इमेज अपलोड करने वाली, I'm going to upload an image. So let's upload the image of this heartthrob. आप मुझे बताएंगे ये कौन है स्कैन करने के बाद. ओके, Now can you see over here, it says customize and download the QR. Correct? मैंने image upload किया है, it says customize and download the QR. I'm clicking on it. Customize का क्या मतलब हुआ?
ये आपको अलग अलग स्टाइल्स देगा. नाउ हैव अ लुक एट इट. कैन यू सी दीज प्री मेड टेम्पलेट्स दिख रहे हैं? एक बार आप नोट करते रहिएगा. प्रेरणा थैंक यू. या ओके रूपश्री जी थैंक यू. मुझे क्योंकि आप म्यूट हैं और आप ध्यान से लिख रहे हैं तो मैं आपसे रिएक्शन सिर्फ ये कहूँगी, आप यूँ कर दीजिएगा नॉट, मैं समझ जाऊँगी कि आप सुन रहे हैं. थैंक्स प्रियंका. आप यहाँ पर इसे कस्टमाइज करते हैं, विच मीन्स द बार कोड रिमेन्स द सेम बट इट इज़ गोइंग टू गिव सम डिज़ाइन टू इट. ओके सो एज ऑफ नाउ आई एम टेकिंग दिस हार्ट्स बिकॉज यहाँ पे बहुत एक हैंडसम हंक की फोटो डाली है, तो मैं हार्ट्स वाला क्यू आर कोड का डिज़ाइन ले लेते हैं. नीचे देखेंगे देर आर अदर फ्रेम्स. ओके सो एज ऑफ नाउ आई टेक दिस बेबी गर्ल. जस्ट सी आई चेंज्ड इट टू बेबी गर्ल. इफ यू ऑल नो अभी रणवीर सिंह की बेबी गर्ल हुई है तो मैंने उनको बेबी गर्ल वाला क्यू आर कोड दे दिया. नीचे देखेंगे देर आर सम थीम्स. फॉर एग्जाम्पल इफ इट इज अ क्यू आर कोड रिलेटेड टू अ रेस्टोरेंट यू कैन गिव दिस क्यू आर कोड. राइट द कोड रिमेन्स द सेम, इट इज ओनली द डिजाइन दैट इज चेंजिंग. इफ एनीबडी हैज अ डाउट यू कैन राइट इट इन द चैट बॉक्स और इफ यू थिंक माई स्पीड इज हाई यू कैन स्टिल आस्क मी टू स्लो डाउन. बट अभी तक मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने फोटो अपलोड किया है और उसके बाद मैं उसे कस्टमाइज कर रही हूँ. Now, other than that, if you can see that there is a frame background that can be given. As of now, frame ka background kya hai? Shikha ma'am, there is a question that can be done on the phone. Yes ma'am, on the application. The system might be a little different, magar aap ye isi application ko Mi QR scanner se, aap Google Play se ya App Store se download kar sakte hain. And it will work in the same manner. Yes, it can be. Okay? Now, abhi iske andar background color white hai. But if I want to give it a different color, did you see it got changed? Taruna ji, Chahat ji? आपको लगता है चेंज हो गया बैकग्राउंड का कलर जस्ट बाय अ क्लिक? यस रोहिणी जी थैंक यू फॉर रिस्पॉन्डिंग. या ये बैकग्राउंड का कलर चेंज हो जाता है. अब ये क्या है, क्यों बैकग्राउंड चेंज करना? सी इट्स ओनली अबाउट डिजाइनिंग योर क्यू आर कोड. एक डल सा क्यू आर कोड ना देते हुए यू कैन गिव अ नाइस चेंज टू द क्यू आर कोड. इसके बाद आप इसे थोड़ा सा और नीचे करेंगे, आप फर्दर इसको चेंज कर सकते हैं, कुछ बॉडी पैटर्न्स को चेंज कर सकते हैं. आप इसके सिंगल कलर की जगह आप इसको स्टाइल दे सकते हैं. डिड यू सी मेरा सिर्फ ब्लैक की जगह ब्लैक एंड रेड हो गया, हल्का सा रेड टोन. दो आई एम नॉट लाइकिंग इट, आई एम पुटिंग इट टू ब्लैक अगेन, आई डिड नॉट लाइक दैट. ओके नाउ उसके बाद आप नीचे देखेंगे आप क्यू आर कोड की जो स्क्वायर्स हैं राइट इसके अंदर स्क्वायर बने हुए हैं, इसको मैं थोड़ा डिज़ाइनर दे सकती हूँ. Are you seeing the changes? Yeah? मैंने इसको लो, मैंने इसे फ्लोरल टाइप दे दिया. आई मेड सम चेंजेस टू दिस एंड नाउ चलो ये वाला आपको बाद में बताऊंगी. अब मैं इसको डाउनलोड कर देती हूँ. सो आई हैव टू जस्ट गो ओवर हियर एंड आई विल डाउनलोड द क्यू आर कोड. ठीक है ये मेरा क्यू आर कोड डाउनलोड हो गया. नाउ आई विल रिक्वेस्ट यू गाइज टू प्लीज स्कैन दिस राइट अवे. आप लोग इसे स्कैन कीजिए एंड आई वॉन्ट यू टू टेल मी कि क्या है ये. चैट बॉक्स में मुझे बताइए. स्कैन कीजिए पेटीएम जी पे, अगर किसी के पास आईफोन का स्कैनर है या एंड्रॉयड में स्कैनर है प्लीज़ डू इट राइट अवे और एल्स डू इट थ्रू द पेटीएम और जी पे ऐप. एंड आई वॉन्ट यू टू नो शो लेट मी नो क्या मिला आपको. आई वॉन्ट मोर एंड मोर आंसर्स. शकुंतला जी स्कैन कीजिए और मुझे बताइए क्या मिला. मैम आप अनम्यूट नहीं कर सकते हैं, आप सिर्फ चैट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं. बताइएगा आपको क्या मिला. आई वांट यू टू स्कैन दिस प्लीज. एक्चुअली शिखा मैम कैन यू रिमूव दिस वन क्योंकि ये स्कैनर दिख नहीं रहा. आई थिंक दैट्स व्हाई दे आर कंफ्यूज्ड मे बी. वन सेकंड मैम आई विल पुट द स्कैनर ऑन स्क्रीन शेयर. इज इट विजिबल? यस नाउ नाउ. ओके लेडीज प्लीज ट्राई नाउ. राइट दीप्ति. ओके विनीता जी जी वहीं पर आपको ऑप्शन होगा, आप उसको सेव भी कर सकते हैं. एक्सप्लोर कीजिए उस ऑप्शन पे, आप सेम चीज को सेव भी कर सकते हैं. सो स्कैन तो किया ही, साथ में आप उसे सेव कर पाएंगे. इज दैट क्लियर? नाउ प्रोसेस रिमेन्स द सेम बट आई एम गोइंग टू टीच यू हाउ टू स्कैन द नेक्स्ट ऑप्शन.
Okay, Nimrit ji, are you ready? Okay. Ma'am, are you receiving the answers from them? Yes, ma'am. All right. So I am stopping this screen. I am going back to my screen again of the QR code. And I am going to show you how to make the next one. Now, I am going to create QR code again. अब मैं आपको बताऊंगी एक लिंक का QR कोड कैसे बनता है. ऑलराइट, आई एम गोइंग टू दिस लिंक. नाउ यहां पर आप लिंक डालेंगे जो कि मैं डालने वाली हूं, skillninja.in. ऑलराइट, और अगर आप लोगों को कोई वेबसाइट से लिंक डालना है सो आपको जस्ट एक वेबसाइट को खोलना है. सपोज आई एम ओपनिंग दिस youtube.com और मे बी आई डू दिस, आई शेयर द लिंक ऑफ दिस सॉन्ग एज वेल. आई होप इट इज विजिबल टू ऑल ऑफ यू. यस मैम, इट्स विजिबल. आई एम गोइंग टू कॉपी द लिंक फ्रॉम YouTube एंड आई एम गोइंग टू पुट इट ओवर हियर. ठीक है, अब आप मुझे बताएंगे यहाँ कौन सा सॉन्ग आया. मैंने सिर्फ एक लिंक लिखा है, आपको वेबसाइट याद है तो प्लीज़ वेबसाइट लिखिए, वो भी ये आराम से स्कैन कर सकता है. मैंने यहाँ पे लिंक लिखा, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आपको सॉन्ग, सिर्फ इतना लिख के मैंने छोड़ दिया. नाउ आई एम गोइंग डाउन, आई एम गोइंग टू कस्टमाइज एंड डाउनलोड. मैंने इसे डाउनलोड किया, कस्टमाइज़ किया, आई एम जस्ट गोइंग टू गो अप और सेम प्रोसेस मेरे पास है, सेम इन्फॉर्मेशन है. देर आर अदर ऑप्शन एज वेल, लेट मी गो बैक टू दिस. थोड़े से कोई म्यूजिकल वाला, ओके आई एम गोइंग टू टेक दिस वन. ठीक है, नाउ आई एम गोइंग टू अप्लाई दिस एंड डाउनलोड. ओके, नाउ आई वॉन्ट यू टू स्कैन दिस, आई एम जस्ट गोइंग टू शेयर दैट स्क्रीन अगेन. Now I've downloaded this. Okay, now scan it and let me know kya mila aapko. Camera, apne mobile lekar ke apna camera kholiye aur seedha scanner ke aage rakhiye. It will scan. Yes, aap camera se scan kijiye, Paytm se scan kijiye, koi scanner aapke paas iPhone hai aap usse scan kijiye. Magar mujhe ye bataiye isme aapko mila kya, kyunki iska maine dikhaya nahi hai aapko. Please scan and let us know the answers. I am waiting. I am able to do that. I am waiting for the answers. Please, okay. I have got one answer. Okay, Vinita ji, which song is it? I want you to tell me. Song to hai, but which song is it? It is going to direct you to YouTube. YouTube video. Yes, but bilkul sahi Vinita, absolutely right. I got only one answer. I am expecting answers. Roopshree has answered. Julie has answered. Okay, all right. Absolutely correct. Ganesh ji ka bhajan hai, Vakratund Maa ka hai. Aap sabko mila. Agar nahi mila to mujhe bataiye. Savita ji, Paytm ka scanner, Google ka scanner, normal aap camera ke open karne ke baad bhi aap usko scanner ke aage lekar aayenge, it is going to help you to scan. ओके, नेहा गोयल जी, एनी क्वेश्चन इफ यू हैव और एनी डिफिकल्टी इफ यू आर फाइंडिंग, या आपको लग रहा है स्कैनर आप बाद में डाउनलोड करके ट्राई करोगे तो भी मुझे बता दीजिए, बट आई होप आई एम नॉट गोइंग दैट क्विक. प्रियंका माल, आर यू एबल टू स्कैन? भारती, आपको अपना मोबाइल ऐसे खोलना है और अपना कैमरा ऑन करना है. जैसे आप अपना कैमरा ऑन करेंगे आपका कैमरा ऑटोमेटिकली स्कैन कर लेगा इसको. ठीक है, जैसे आप फोटो खींचने के लिए कैमरा ऑन करते हैं आप बस अपना कैमरा ऑन करिए और ये अपने आप स्कैन हो जाएगा. आई एम सॉरी वी कैन नॉट अनम्यूट यू बिकॉज दिस इज फॉर द डेकोरम ऑफ द सेशन. आप सब अगर एक साथ क्वेश्चंस पूछेंगे इट विल बी हार्ड फॉर मैम टू एक्सप्लेन. राइट प्रियंका, नाउ आर यू एबल टू डू इट? ओके, सी आपको दो तीन प्रोसेस बताए. सबसे पहले आप पेटीएम का स्कैन पे जा सकते हो, जीपीए के स्कैन पे जा सकते हो. सबसे इजीएस्ट है आप कैमरा ओपन करो और आप अपना उसको कैमरे का फोकस क्यूआर कोड पे करो, इट इज गोइंग टू स्कैन. और अगर आपके इनबिल्ट में स्कैनर है आप वो ओपन करके स्कैन करो, आपको इट इज गोइंग टू डायरेक्ट यू टू अ यूट्यूब लिंक. इसने यूट्यूब का स्कैनर बनाया है, सॉरी क्यूआर कोड बनाया है.
I'm getting messages that they are not able to do, and I think they think we are fast. Okay, maybe okay. Do it once again, ma'am. Okay, I'll take something else and I'll go very slow now. Okay. बट नॉट एबल टू ओपन द लिंक. प्रेरणा आपको वहाँ पर ऑप्शन देगा वो कि स्किप द एड गो टू द लिंक, तभी आप जा पाओगे उस पर. ओके आई एम गोइंग अगैन स्टार्टिंग फ्रॉम द बिगिनिंग बट आई टेक समथिंग एल्स. मैंने क्या किया था, दिस इज द वेबसाइट, इसके ऊपर मैंने किया क्रिएट क्यू आर कोड. ठीक है, मैंने ये क्रिएट क्यू आर कोड किया, इसने नेक्स्ट टैब ओपन किया. नाउ इस टैब पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लिंक का, पीडीएफ का, इमेज, यूट्यूब लिंक, टेक्स्ट, मार्केट ऐप स्टोर, सब के आपको लिंक मिलेंगे. और वन सेकेंड, ओके, ये सारे आपको लिंक मिलेंगे और आप ये सब चीज़ें बना सकते हैं क्यूआर कोड के थ्रू. मैंने अभी तक आपको इमेज और आपको यूआरएल बनाना, मतलब लिंक का बनाना सिखाया. अब यहां पर ना आपको सॉन्ग भी मिलेगा. कैन यू सी ऑडियो? अब मैं इस ऑडियो का आपको बना के दिखाऊंगी. तो मैंने क्या किया, लिंक को क्लिक करने के बाद द नेक्स्ट ऑप्शन इज ऑडियो. मैं ऑडियो पे गई. आई हैव टू अपलोड एन ऑडियो फ्रॉम हियर. ओके, मैं यहां पर एक अपलोड करने वाली हूँ, ऑडियो या वीडियो कुछ भी ले लीजिए आप. मैं यहां पर एक ऑडियो डालने वाली हूँ. मैंने ये सॉन्ग लिया और मैंने इसे सिलेक्ट करके यहाँ डाल दिया. नीचे देखिए, यहाँ पर आपने डाला कुछ डिटेल, लिखना है तो लिखिए, नहीं लिखना तो कोई बात नहीं, मैं ऐसे एक्स वाई जी लिख देती हूँ. इम्पॉर्टेंट है कि आपने अपलोड करना है और बाकी डिटेल्स इम्पॉर्टेंट इतनी नहीं है. इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है कस्टमाइज एंड डाउनलोड. मतलब आपने चीज़ को अपलोड तो कर दिया, अब क्यूआर कोड जनरेट भी तो करना है ना, तो आप नीचे पर्पल कलर पे क्लिक करोगे कस्टमाइज एंड डाउनलोड. ये इसका थर्ड पॉइंट है. अब देखो यहाँ पर आपको ये बना के दे रहा है, तो मैं ये थोड़ा सा स्क्रॉल अप करूँगी तो राइट साइड पे मेरा क्यूआर कोड बन चुका है. ठीक है, मगर अगर इसको थोड़ा डिज़ाइनिंग देना है मुझे, ओके अर्चना माया जी, मुझे इसको थोड़ा सा डिज़ाइन करना है, तो मैं यहाँ ऊपर जाकर इसको डिज़ाइन कर सकती हूँ. ज़रूरी कुछ नहीं है, इट इज़ नॉट अ मैंडेट टू डिज़ाइन. आप नॉर्मल ब्लैक एंड व्हाइट को भी डाउनलोड कर सकते हो, मगर मैं इसको थोड़ा डिज़ाइन दे देती हूँ. ठीक है, नाउ मैंने ये वाला डिज़ाइन ले लिया. ये गाना इतना मज़ेदार है कि मेरे को थोड़ा ये वाला डिज़ाइन थोड़ा अच्छा लगा, मैंने ये वाला डिज़ाइन ले लिया. मैं नीचे जाती हूँ, देखिए यहाँ 45 प्लस और भी डिज़ाइंस हैं. आप इस पर क्लिक करोगे ना, आपको और डिज़ाइंस दिख जाएंगे. ठीक है, पर मैंने यही ले लिया. आप नीचे जाओगे, आप कोई इवेंट हो, सपोज बेबी शावर है, ठीक है, उसका इनविटेशन आपने बना के भेजा, आप इसको बेबी शावर की तरह कर दीजिए. बेबी गर्ल हुई है, बेबी बॉय हुआ है, या प्रैम है, या ड्रिंक्स पार्टी है सपोज, या आपकी थीम बेस्ड पार्टी है, लेमनेड है, आपका कोई कैफ़े है, या इस टाइप से आपने लेना. प्लस देर आर मोर 19 मोर ऑप्शंस एज वेल. मे बी इट इज़ अ वैलेंटाइंस डे इन्विटेशन. सो एनीथिंग दैट यू फील लाइक यू कैन चूज वन ऑफ द डिज़ाइन. द क्यू आर कोड रिमेन्स द सेम, बट आप एक डिज़ाइन ले लेते हैं. ओके नीचे मैंने आपको और थीम्स दे दिए. सपोज आप कोई मेन्यू की तरह लेना है, आप इस तरीके से भी दे सकते हो. दिस इज कॉल्ड कस्टमाइजेशन. सिर्फ एक क्लिक करना है एंड इट विल डू इट. ठीक है, इज दैट ओके? ओके, इसके बाद आपको नीचे भी सिर्फ और सिर्फ डिजाइनिंग बिट है, ये सिर्फ डिजाइनिंग और कुछ नहीं. क्यूआर कोड जनरेट हो चुका है और हमने यहाँ पर डिजाइंस लिए हैं, और यहाँ पर मैं इसको नीचे जाके डाउनलोड क्यूआर कोड कर दिया. नाउ आई एम गोइंग टू शेयर माय स्क्रीन विद द डाउनलोड. आई एम गोइंग टू ओपन दैट. ओके, दिस इज माय क्यूआर कोड. नाउ स्कैन दिस. अब आप इसको स्कैन करेंगे और मुझे बताएंगे क्या आया इसके अंदर आपके पास. प्लीज ट्राई अगेन ऑल ऑफ यू. It might show you an advertisement. Please say skip advertisement and it is going to direct you. Skip advertisement ke baad it is going to direct you. Yes ma'am, I scanned it too. It shows an advertisement and then the song.
Yes, ma'am. It says skip advertisement and then it will take you to the song. But I want it from the people. Which song is it? Yes, Priyanka has answered Toba Toba and Deepthi has answered Darshil. Prerna as well, Deepthi as well. Very nice. Okay. Nice. Did you like it? Okay. Yes, Poonam ji, bilkul sahi. Okay. Priyanka, great. I am happy to have an answer from you now. Okay, Shakuntala ji, aapka bhi hua? I know, madam. Okay, कोई नहीं शकुंतला जी आप क्लास में आना मैं आपको थोड़ा सा दोबारा बता दूंगी बिकॉज आई कैन नॉट मेक दिस सेशन एज एन इंटरक्टिव सेशन. ओके प्रीति जी थैंक यू सो मच. गाइस सी आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ हर गैजेट में फ़र्क है. थैंक यू विनीता बिल्कुल करेक्ट आंसर. हर एक गैजेट में फ़र्क होता है. हर एक गैजेट की सेटिंग्स में फ़र्क होता है. आपको अपने गैजेट में देखना है स्कैनर कहाँ है अगर आपके पास एप्लीकेशन है तो. अगर नहीं है आपको तीन इजी ऑप्शंस दिए. सबसे इजी आप कैमरा ओपन करो जहाँ से आप सेल्फी लेते हो फोटो लेते हो कैमरा ओपन करो QR कोड के सामने लेकर जाओ वो आपको डायरेक्ट करेगा सही तरीके से बताएगा वो लिंक को. दूसरा मैंने बताया पेटीएम में भी स्कैनर होता है जीपे पे भी स्कैनर होता है आप वो ओपन भी कर सकते हो. मगर ये याद रखिएगा हर एक स्कैनर को ओपन नहीं करते रहना है. इट कैन एक्चुअली यू नो स्पैम योर व्हाट यू से मोबाइल प्लस आपके मोबाइल को हैक भी हो सकता है. ये नहीं कि आते जाते हर कोई स्कैन कर रहे हो नहीं. ओके सो यू हैव टू बी वेरी वेरी विजिलेंट व्हेन यू आर स्कैनिंग सम QR कोड्स. अननोन कोड्स को आप स्कैन नहीं करेंगे. ये तो हम वर्कशॉप में करा रहे हैं प्लस इट इज़ ट्राइड एंड टेस्टेड तो दिस इज़ गुड टू स्कैन. सो आपको खुद एक्सप्लोर करना पड़ेगा आपके फ़ोन में कहाँ है. और अगर आपको इनमें से कोई भी नहीं मिल रहा पेटीएम जीपे भी सपोज नहीं है व्हाट आई वांट यू टू डू इज प्ले स्टोर पे जाके या ऐप स्टोर पे जाके QR कोड स्कैनर को डाउनलोड कीजिए. वो एक एप्लीकेशन की तरह डाउनलोड हो जाता है. इज दैट ऑल राइट? इज दैट ऑल राइट एवरीवन? ओके रितिका ओके यू मेड अ नाइस. थैंक यू रितिका. आई सॉ दैट यू मेड अ स्कैन QR code as well. That's wonderful, Ritika. That's wonderful. I would have loved to scan it, but time ka mujhe allow nahi karega. But you did it very well, Ritika. So that means main samjha to pa rahi hu. Aapko samajh to aa raha hoga. So I'm going to make a scan QR code for something else now, and I would want you to scan it again. I'm going to QR code once more. Now this is something which is very important. Now it's called V card. आप लोगों ने विजिटिंग कार्ड्स देखे हैं? विजिटिंग कार्ड्स देखे हैं ऐसे रेक्टेंगुलर शेप में आते हैं आपका नाम आपकी डेजिग्नेशन सब लिखा होता है विजिटिंग कार्ड्स पे. अगर आपको मैं डिजिटल विजिटिंग कार्ड सिखा दूं, ठीक है, जिसका मतलब यही हुआ कि आप QR कोड भेजेंगे किसी को. आप बिजनेस करते हैं आप जॉब करते हैं आप वर्कशॉप्स लेते हैं जैसे प्रियंका यू आई थिंक यू मस्ट डू इट. ओके आई वुड वॉन्ट टू सी यू इट इन द क्लास एज वेल आफ्टर डूइंग दिस. आप स्कैनर बनाइए आप लोगों को अपने स्टूडेंट्स को स्कैनर भेजिए वो स्कैन करेंगे आपका नंबर एड्रेस लोकेशन सब कुछ उनके फ़ोन में ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा. अब कैसे होगा आइए देखते हैं. कैन यू सी दिस ऑप्शन ऑफ वी कार्ड? इफ यू कैन सी राइट देयर इज अ वी कार्ड. वी कार्ड मींस विजिटिंग कार्ड. नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज इस पर लिखा है क्रिएट अ न्यू वी कार्ड. मैं इस पर गई, ठीक है. इस पे जाने के बाद यहाँ फर्स्ट नेम लिखा मैंने अपना शिखा, लास्ट नेम लिखा मैंने सिक्का, कॉर्पोरेट इन्फॉर्मेशन. ये आप लोग स्कैन करेंगे याद रखिएगा और देखते हैं आपको समझ आता है या नहीं. इफ़ यू कैन सी दैट आई एम पुटिंग माय इन्फॉर्मेशन ओवर देयर. नाम लिखा मैंने, कंपनी लिखा मैंने, अपना डेजिग्नेशन लिखा. पर्सनल इन्फॉर्मेशन में मैं अपना कंपनी का लोगो डालने वाली हूँ. So I'm going to upload this image and I'm going to put the logo. Okay? मैंने अपनी फोटोग्राफ और सॉरी लोगो अपलोड कर दिया. डेट ऑफ बर्थ एंड ऑल दैट इज नॉट मैंडेटरी बट इफ यू वॉन्ट यू कैन डू इट. आई एम गोइंग टू एड माई नंबर. अब अगर नंबर होगा तभी तो वी कार्ड बनेगा या वी कार्ड का तभी फायदा है जब नंबर हो उसमें, ठीक है. आई एम गोइंग टू चूज इंडिया एंड आई एम गोइंग टू एड माई नंबर. अभी मेरा नंबर है नहीं बट हाइपोथेटिकल मैंने नंबर डाला. ओके आई कैन पुट माय ईमेल आईडी, आई कैन पुट माय वेबसाइट. ओके नाउ
Can you see VF design, sorry, V card design? I can change the design as well. So अगर मुझे लग रहा है turquoise देते हैं, ये मैंने दे दिया. Okay? यहाँ पर color दिया. अब ये color कहाँ depict होगा? वो आप जब scan करेंगे तब. Now I am going to generate the QR code. मेरा QR code generate हो गया. Now इसको मैं हल्का सा designing देती हूँ. And which I will take it as maybe only this simple. क्योंकि ये professionally I am going to use it. So मैं इसमें कोई colors, hearts नहीं दूंगी. I'll just put it very simple, which is black. And I am going to download the card. And I am going to share my screen from my phone. And I am going to show you how it comes as. Give me 1 minute, okay? So मेरा ये क्यू आर कोड जनरेट हो चुका है. आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू, गिव मी अ मिनट. दिस इज द क्यू आर कोड दैट हैज़ बीन जनरेटेड. अब मैं इसको आपको दिखाना चाहूँ. पहले आप लोग स्कैन कीजिए. इफ़ यू आर एबल टू डू, लेट मी नो. प्लीज स्कैन इट. यू आर गोइंग टू गेट सम डिटेल्स और उसको आप सेव कर सकते हो. जस्ट स्कैन इट एंड लेट मी नो. आई एम ग्लैड पीपल आर ब्रिंगिंग देयर फोन्स टू द नियर टू द स्क्रीन. थैंक यू नेहा, आई कैन सी दैट. आई एम गोइंग टू ज्वाइन फ्रॉम माई फोन नाउ. Share screen from my phone और मैं आपको दिखाती हूँ. Is my phone screen visible, everyone? Yes, please give me a yes or a no. Okay, I am opening my scanner जो कि हमारे iPhones में inbuilt होता है. मैंने scan open किया. This way I am scanning. Can you all see my screen? Absolutely. Yes. Okay. Now it says skip advertisement. Once I skip the advertisement, just have a look. Logo मिल गया, V card मिल गया, मेरा नाम मिल गया, ट्रेनर मिल गया. नाउ आई कैन सेव इट इन माई डाउनलोड वी कार्ड. करते ही ये मेरे कॉन्टैक्ट्स में सेव हो गया. जस्ट हैव अ लुक. सब कुछ आ गया. होम पेज दिख रहा है www.skillninja.com. मेरा नाम, मेरी डेजिग्नेशन, मेरा लोगो. एंड वंस आई डू डन, ये मेरा सेव हो जाएगा. वाओ, दैट्स कूल, इजंट इट एवरीबॉडी? You have to let me know whether you found it to be cool or no. I want an answer from everyone. I think that I found it really cool. Yes, it is. It is very useful as well. Harjeet ji, thank you so much. Actually very useful. अगर आपको अभी जल्दी जल्दी में नहीं हो रहा है, आप फिर भी इस वेबसाइट को रखिए और इसको बाद में एक्सप्लोर कीजिएगा. सो वी कार्ड आजकल बहुत ट्रेंड में है. जस्ट टू लेट यू नो, not only like people like us who are in technology are using it, but across all the industries people are using V-card. ab V-card ka dekhiye sab logo ko nahi pata hai. So how they do it, once they publish their visiting cards, back side pe wo V-card ka jo QR code hai wo usko print karate hain. I'm just letting you know how to use it. Okay, जब आप अपना विजिटिंग कार्ड प्रिंट कराएंगे, बैक साइड पे वी कार्ड का क्यूआर कोड प्रिंट कराइए. सो एवरीबॉडी विल जस्ट स्कैन इट एंड सेव इट इन द फोन. दे डोंट हैव टू टाइप योर नेम, डेजिग्नेशन, ये सब नहीं जरूरत है. इज दैट क्लियर? या गिव मी अ यस और अ नो. ओके, सारा इसमें करा के दिखाया है. कोई और चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैं एक बार देख लेती हूँ. इफ यू वॉन्ट समथिंग एल्स. सो राइट, अब एक PDF करके देख लेते हैं. ठीक है, एक PDF करके देख लेते हैं, विच मीन्स स्कैनिंग द डॉक्यूमेंट. अच्छा, इसका एक और अच्छा आपको एग्जाम्पल देती हूँ. इफ़ यू कैन सी, देर इज़ अ ऑडियो ऑप्शन. ठीक है, आप अपनी फ्रेंड्स के लिए, अपने रिलेटिव्स के लिए, अपने बच्चों के लिए जो बाहर हैं, सपोज आप उनके लिए बहुत सुंदर सा बर्थडे विश बनाओ. ठीक है, आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कैसे करना है. बर्थडे विश बनाओ, आप उनके लिए एक अच्छी सी वीडियो बनाओ विश रिकॉर्ड करने करके. ठीक है, उसको आप यहाँ पे अपलोड करो और सिर्फ एक क्यू आर कोड भेजो. द मोमेंट दे विल स्कैन इट, दे आर गोइंग टू रिसीव दैट विश. एक व्हाट्सएप की जगह दिखाओ कि देखो मैं कैसे टेक्स्ट सेवी हो चुकी हूँ. स्कैन इट, लेट्स शेयर इट लाइक दिस विद अ क्यू आर कोड. ओके, दिस दीज आर सर्टन थिंग्स दैट आई एम टेलिंग यू नाउ. ग्रेट आइडिया, आई विल ट्राई दिस प्लीज मैम. एंड आई एम जस्ट यू नो, दिस इज सो कूल एज वेल. सो आप जरूर कीजिएगा किसी को बर्थडे विश ऐसे. I will very, very soon brag it. Yes, you can brag about it. Absolutely, you can brag about it. अब मैं आपको एक बता रही थी. Sorry, I was telling. YouTube भी आप try कर सकते हो, email ID try कर सकते हो, URL link आप खुद try कर सकते हो. There is nothing major in that. Play Store application आप link भेजोगे, कुछ नहीं है उसमें. मैं आप PDF करके आपको दिखाती हूँ. Now PDF means a document. Word document हो गया, Excel sheet हो गया, या PDF हो गया. इस PDF को मैंने किया, यहाँ पर मुझे एक PDF फाइल अपलोड करनी है.
ये मैंने पीडीएफ फाइल ली और मैंने अपलोड करी। सी एम ऑल प्रिपेयर्ड है, मैंने सारा निकाल के रखा हुआ है, टाइम ना वेस्ट हो। आई एम गोइंग टू कस्टमाइज एंड डाउनलोड इट ओवर हियर एंड आई एम गोइंग टू शेयर द स्क्रीन ऑफ द डाउनलोड। गिव मी अ मिनट, मैं यहाँ पे क्रिएट किया इसको और मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर देती हूँ सो दैट इट डजेंट गेट, आई डोंट गेट कन्फ्यूज विद द अदर वन। इसको मैंने किया एंड आई एम गोइंग टू डाउनलोड द क्यूआर कोड एंड इट इज़ डाउनलोडेड। नाउ स्कैन दिस प्लीज, लेट मी नो क्या दिख रहा है आपको इसमें। जिस करेक्ट विनीता, मंजू जी, नेहा जी, बिल्कुल सही। डिड यू फाइंड इट यूजफुल? ये बताओ इंटरेस्टिंग तो क्या, पहले यूजफुल बताओ। थैंक यू। इवन इफ यू थिंक दैट कहीं ना कहीं चैलेंज आ रहा है, आप इस वेबसाइट वेर यू कैन मेक क्यू आर कोड्स फॉर अ लॉट ऑफ यूजफुल थिंग्स। थैंक यू। मैं अब बंद कर रही हूँ, आप इसके साथ आप इसको फर्दर एक्सप्लोर कर सकते हैं। मेरे पास एक मैसेज आया था जिसमें जिसमें बोला गया था कि कई लोगों को इंस्टाग्राम लॉग इन करना नहीं आता या इंस्टाग्राम का अकाउंट बनाना नहीं आता। ओके, सो आई एम गोइंग टू टीच यू अ क्विक इंस्टाग्राम अकाउंट कि वो बनेगा कैसे। इन द सेंस, ऐप स्टोर से आप डाउनलोड करते हैं इंस्टाग्राम को, उसके बाद उसमें वो लॉग इन कैसा होता है। अब उसकी डिटेल्स तो हमारे कोर्स में है, बट एज ऑफ नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू टेल यू हाउ टू लॉग इन एंड साइन इन टू योर इंस्टाग्राम अकाउंट। आपको चाहिए क्या इंस्टाग्राम अकाउंट के लिए? सिर्फ एप्लीकेशन स्टोर से इंस्टाग्राम को डाउनलोड करना है। दिस इज़ अ सेकेंड टॉपिक, ओके, डोंट गेट कन्फ्यूज। इंस्टाग्राम लॉगिन एक सेकेंड टॉपिक है। ऐप स्टोर से आपको डाउनलोड करना है। अदर देन दैट यू जस्ट नीड एन ईमेल आईडी एंड अ पासवर्ड। आई एम शोइंग द प्रोसेस, प्लीज साइन इन टू योर इंस्टाग्राम। उसका यूज़ क्या है? यू कैन हैव अ सोशल सर्कल, सोशल लाइफ, सोशल मीडिया प्रेजेंस। अदर देन दैट यू कैन इंटरैक्ट विद द ऑडियंस फॉर योर वर्क, यू कैन मार्केट योर सेल्फ, यू कैन रन योर बिजनेस। ये सारी चीज़ हमारे कोर्स का पार्ट है जो हम सिखाते हैं, द कॉम्पैक्ट टेक्निकल कोर्स। अदर देन दैट, एज ऑफ नाउ लेट्स लर्न अ स्मॉल हैक विच इज हाउ टू साइन इन टू योर इंस्टाग्राम अकाउंट। आई एम गोइंग टू शेयर माई स्क्रीन। लोगों के पास इंस्टाग्राम अकाउंट है ऑलरेडी? आई थिंक वेरी फ्यू, आई कैन सी ओनली वेरी फ्यू। Okay, so I think all of you can make an account. Yes, please. So मैंने ये Instagram का application open किया, just an Instagram application downloaded from that. जिनके पास है आप उसको further explore कर सकते हैं, जिनके पास नहीं है I'm just going to give you some information, some insight about it. So यहाँ पर अगर मैं इसको what you say sign in करने के लिए I'm just going to do the login details. Just give me a minute. इंस्टाग्राम इज वेरी यूजर फ्रेंडली और आप जो भी आपके इंटरेस्ट की चीजें हैं आप उस पर देख सकते हैं। यूजर इंटरफेस भी उसका काफी अट्रैक्टिव होता है। करेक्ट। आई एम जस्ट गोइंग टू ऐड माय डिटेल्स ओवर हियर एंड इट गोज लाइक मैम इज क्रिएटिंग एन अकाउंट ओनली टू शो यू कि कैसे करना है। I'm going to, I have to stop the screen share to put my password. Just give me a second. So please. Sure, ma'am. So all of you need to have a password for your accounts, as all of you know. I think Facebook most, social media thing, and everybody is there. And Skill Ninja is also posting very nice podcasts and reels over there. So aapko wo bhi chahiye honge. Just give me a minute. Yes, it has signed me in. I'm sharing my screen back again. Visible again? Yes. Okay. So I have just put in my login ID and password over here. It is asking me to save the login info. I'm saying not now because this is my temporary account. Save password. Okay, save password. Now have a look. You have to go through some procedures and my Instagram account is open now. You have to go sign in with the new email ID and a password and it is going to sign in towards the to your Instagram account. अब यहाँ पे सर्च कैसे करना है? When you go to the search button, आप यहाँ पर आप Skill Ninja को सर्च कीजिए. That this is the place where you search the accounts. कैन यू सी द लोगो स्किल निंजा अकेडमी? यहाँ स्किल निंजा को सर्च करते ही यू हैव टू फॉलो. द मोमेंट यू स्टार्ट फॉलोइंग
यू स्टार्ट गेटिंग नोटिफिकेशन फ्रॉम दैट अकाउंट. ओके, सो आपको करना क्या होता है, देर इज अ पीपीटी ऑल्सो प्रेजेंटेशन ऑल्सो विच विल बी अ टेक होम फॉर यू ऑल. यू कैन लॉग इन एंड साइन इन एंड लॉग इन ऑन एन इंस्टाग्राम अकाउंट, बट आपको इंस्टाग्राम प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है, फ्यू डिटेल्स यू नीड टू पुट इन एंड इट इज गोइंग टू हैव यू मेक यू एन अकाउंट ऑन इंस्टाग्राम. आप किसी को ढूंढना चाहे, फॉर एग्जाम्पल आई एम अ दीपिका पादुकोण फैन, सो इफ आई वॉन्ट टू सर्च DW, ये देखिए दीपिका पादुकोण. इफ आई सी दीपिका पादुकोण आई कैन ईजिली फॉलो हर. उनका अकाउंट ढूंढेंगे और उसके बाद आप उसको फॉलो कर लेंगे. दिस इज द वेरी ईजिएस्ट वे टू डू इट. यू हैव टू सर्च फॉर एन अकाउंट एंड यू हैव टू फॉलो दैट पर्सन. कहाँ पे सर्च होता है, नीचे एक लेंस का बटन है, नीचे आप लेंस के बटन पे साइन करते हैं और यू हैव टू जस्ट राइट द नेम्स ऑफ द पर्सन हुम यू वॉन्ट टू फॉलो एंड यू जस्ट हैव टू फॉलो द पर्सन बाय द फॉलो बटन. So now my Instagram is just new, that is why somehow it is not allowing me to follow. There is no other reason, but this is the simplest way to follow an Instagram account.